एक दूर दराज गांव में हरे भरे खेतों के बीचों बीच एक मेहनती किसान रमजो अपने कच्चे घर में रहता था। रमजो का घर मिट्टी और गोबर से बना हुआ था, जिसकी छत पर घास फूस की परत थी। उसके आसपास खेतों में गेहूं, सरसों और मक्के की फसलें लहलहाती थीं। रमजो रोज सुबह सूरज निकलने से पहले उठता, अपने बैलों के साथ खेत जोतता और शाम तक पसीने से भीग जाता। रमजो के साथ एक बोलने वाला होशियार तोता भी रहता था, जिसका नाम मीठू था। मीठू बहुत बातूनी था और अक्सर रमजो का दिल बहलाता। गांव के बच्चे भी उसे सुनने के लिए आते। मीठू एक पेड़ की शाख पर बैठकर किसान को काम करते हुए देखता और कहता, रमजो भैया, काम थोड़ा कम करो, आराम भी जरूरी है। रमजो हंसकर कहता, मीठू, जब तक फसल ना उगे पेट नहीं भरेगा। एक दिन की बात है, जब रमजो खेत में काम कर रहा था तो मीठू चिल्लाता हुआ आया, रमजो भैया, रमजो भैया, जंगल की तरफ से एक शेर आ रहा है। रमजो चौंक गया। उसने दूर देखा तो सच में झाड़ियों के पीछे से एक बड़ा शेर धीरे धीरे गांव की तरफ आ रहा था। सारे देहाती घबरा गए। लोग अपने दरवाजे बंद करने लगे, बच्चे चीखने लगे, औरतें मिट्टी के चूल्हे छोड़कर छिपने लगीं। रमजो ने हिम्मत दिखाई और मीठू से कहा, हमें कुछ करना होगा। ये शेर अगर खेतों में घुस गया तो तबाही मचा देगा। मीठू ने कहा, मेरे पास एक तरकीब है। हम शेर को चालाकी से वापस जंगल की ओर ले जा सकते हैं। रमजो ने एक बड़ा सा खाली मिट्टी का घड़ा लिया, उसके अंदर शहद रख दिया और कुछ गोश्त के टुकड़े शेर की तरफ डाल दिए ताकि वो पीछे पीछे आए। मीठू उड़ता हुआ शेर के सिर पर जाकर उसे ललकारता रहा, ओ शेर बाबा, हिम्मत है तो पकड़ के दिखा। शेर गुस्से में आ गया और मीठू के पीछे पीछे दौड़ने लगा। मीठू उसे धीरे धीरे घुमाते हुए जंगल की ओर ले गया। जब शेर थक कर बैठ गया, रमजो ने मौका देखकर शहद वाला घड़ा उसके सामने रख दिया। शेर शहद की खुशबू में इतना मगन हुआ कि वहीं सो गया। रमजो जल्दी से गांव लौट आया, दरवाजे बंद करवाए और सबको सतर्क कर दिया। अगले दिन जब शेर वापस जंगल चला गया तो सभी देहातियों ने रमजो और मीठू को शाबाशी दी। गांव के बच्चे तालियां बजाने लगे और बोले, रमजो चाचा जिंदाबाद, मीठू तोता जिंदाबाद। उस दिन के बाद शेर ने फिर कभी गांव की तरफ रुख नहीं किया। रमजो फिर से पहले की तरह अपने खेतों में मेहनत करने लगा। मीठू भी हर रोज रमजो के कंधे पर बैठकर गाता, किसान हो तुम सच्चे, दिल के हो तुम अच्छे,